हाय एवरीवन दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। देखिए, कस्टमर की कॉल आई थी तो हम निकल चुके हैं अपने मंजिल की। और कस्टमर का कहना है दोस्तों कि इलिका कंपनी का कोई चिमनी है जो कि यहाँ पर रन नहीं कर रहा है, उसमें से गुई गुई सा आवाज़ आ रहा है। दोस्तों चलिए फटाफट से कस्टमर के घर पर जाकर देखते हैं क्या दिक्कत है उसमें और शेयर करते हैं आपके साथ। तो देखिए दोस्तों, हम कस्टमर के घर पर आ चुके हैं और इलिका कंपनी का ये चिमनी है। जैसे ही इसे हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर ये चलने का नाम बिल्कुल भी नहीं लेती है और यहाँ से इसमें जो है आवाज़ कुछ अलग तरीके की ही आती है। तो अभी इसको यहाँ पर खोलना पड़ेगा दोस्तों, और खोलने से पहले इसको प्रॉपर चेक कर लेना है आपने क्या ये सही से वर्क कर रही है या नहीं, वरना बाद में कस्टमर कहता है कि इसके ये फंक्शन चालू थे और आपने ही बंद कर दिया। तो चलिए इसको खोल लेते। देखिए दोस्तों, हमने पूरी जो चिमनी है उसको यहाँ पर खोल लिया है और इसका मोटर और ब्लोअर हमने हाथ में पकड़ लिया। अभी इसको डायरेक्ट स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो देखिए इसमें से आवाज़ कैसे आ रही है, इसके मोटर की दिक्कत है दोस्तों, इसमें बुशअप जाम हो गए। फुल वीडियो यूट्यूब चैनल पर दे दूंगा दोस्तों जानकारी। अगर आपको अच्छी लगी होगी चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।